जब हम सीखते हैं और सॉरी बोलते हैं तो इसका एक डीप साइकोलॉजिकल रीजन है। सुनने में सिंपल लगता है पर कहानी इंटरेस्टिंग है। हम सब सीखने के बाद सॉरी बोलते हैं, पर क्यों? एक्चुअली सीखना एक इनवॉलंटरी एक्शन है, हम कंट्रोल नहीं कर सकते। और जब कोई आवाज या डिसरप्शन होता है तो हम सोसाइटी के नॉर्म्स के हिसाब से अपोलोजाइज करते हैं, मतलब हम दूसरों के कंफर्ट का ख्याल रखते हैं। इसलिए एक सिंपल सॉरी हमारी सोशल ट्रेनिंग का पार्ट है। अगली बार सीखने के बाद सॉरी बोलो, पर स्टाइल में।